गैल्वेनाइज्ड डोर फ्रेम आजकल बहुत चलन में है और सबसे ज़्यादा बिकने वाला डोर फ्रेम। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं इस वीडियो में, हमारे पास आजकल ये बहुत ज़्यादा चल रहा है। आप लोग भी आएँ, देखें और एक बार सेवा का मौका ज़रूर दें। सिवान, बिहार में।